दोस्तों, शार्क मछली लड़कों को खाने के लिए आती है तो वो बहुत डर जाते हैं, जल्दी से तैर के भागने लगते हैं। फिर तट से उनके दोस्त लोग भी उन्हें देख लेते हैं और लड़की बहुत घबरा जाती है। वो उनको बचाने के लिए बोलती है, लेकिन वो दोनों भी डरे रहते हैं। लड़की बोलती है कि जल्दी से इनको वहाँ से निकालना पड़ेगा, नहीं तो शार्क उन्हें खा जाएगी। अब वो उन लोग को बचाने के लिए जल्दी से वहाँ जाने लगते हैं। वो देखते हैं कि लड़का और लड़की को शार्क पानी में पीछा कर रही है। वो जल्दी से निकलने को कोशिश करते हैं, लेकिन लड़की तैरते तैरते थक जाती है और पीछे से शार्क मछली भी आ जाती है। लड़की रोने लगती है और जब शार्क लड़की को खाने को करती है, जब तक लड़की पानी से बाहर निकल गई होती है, लड़की लड़के पे बहुत गुस्सा हो जाती है कि तुमने हमें बचाया क्यों नहीं। लेकिन अभी उनके और दोस्त लोग भी समुद्री तूफान में फंसे रहते हैं और बारिश भी हो रहा होता है। वो लोग सोचते हैं कि हम लोग अब जिंदा नहीं बच पाएंगे, यही हमारा आखिरी समय है। फिर उसके बाद शार्क फिर से उनको खाने के लिए आती है, जब तक लड़की अपने भाले से शार्क को मार देती है और वो दोनों उसके बाद वहाँ से निकल के अपने घर चले जाते हैं।